अभिनंदन ये प्रकृति, अभिनंदन है संस्कृति। ये नदियाँ, ये झरने, ये फूल, ये पौधे, रंगों से भरे इस प्रकृति में ये त्यौहार है रंगों का। आप सभी का अभिनंदन। और अवसर है नारी दिवस का, महिला दिवस का, इसलिए नारी को भी नमन। नमस्कार। रेडियो हिमाचल के इस खास पेशकश काव्यांजलि जो कि आयोजित की जा रही है होली और महिला दिवस के विशेष उपलक्ष्य पर, मैं सभी गणमान्य अतिथियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। साथ ही स्वागत करती हूँ आज के हमारे सभी दर्शकों का, श्रोताओं का। ये एक संयोग ही हो सकता है कि रंगों के इस त्यौहार के अवसर पर हम नारी को भी स्मरण कर रहे हैं। और कवि की लेखनी है कि जीवन के या इस सृष्टि के किसी भी पहलू को कलमबद्ध करने से पीछे नहीं हटती। जयशंकर प्रसाद कह गए हैं, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नगपग तल में, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। इसी तरह से भाई हमारा हिमाचल का कवि जीवन के विविध पहलुओं को अपने कलम से उकेरने में, शब्दों के माध्यम से कलमबद्ध करने में पीछे नहीं रहा है। इसी अवसर पर हिमाचल का कवि इस त्योहारों के अवसर पर होली के रंगों पर क्या लिख रहा है, महिला की स्थिति को किस तरह से अपने शब्दों में बयां कर रहा है, इसी संदर्भ में आज का यह त्यौहार है होली। अभिनंदन, नारी वंदन। मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ एक बार पुनः, और रूबरू कराने के लिए अपने गणमान्य अतिथियों से, कवियों से रूबरू कराने के लिए सबसे पहले आमंत्रित कर रही हूँ। हमारे बीच है ललिता कश्यप जी, जो छंदोबद्ध और छंद मुक्त दोनों ही तरह की रचनाएं लिखती है। मुख्यतः छायावादी कविता इनका विषय रहा है। बहुत सारी रचनाएं इनकी अभी तक प्रकाशित हो चुकी हैं और बहुत से साझा काव्य संग्रह अभी तक प्रकाशित हुए हैं। इन्हीं के शब्दों में, इन्हीं की कलम में इनको आमंत्रित कर रही हूँ। आप लिखती हैं, पहन बसंती साफा छुपकर कौन चमन शर्माता है, कली कली से लाड लड़ाए पात पात भरमाता है, तरवर तरवर झूम झूम कर अंग अंग महकाता है, छेड़ छेड़ कर डाल डाल को सोई नींद जगाता है। मैम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आप आएँ, हमारे दर्शकों को अपनी कविताओं से रूबरू कराएं, अपनी वाणी से रूबरू कराएं। बहुत बहुत स्वागत। यहाँ पर उपस्थित सभी श्रोतागणों को सादर अभिनंदन, नमस्कार। महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और होली पर्व पर सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। होली पर ही मैं अपनी एक छंदबद्ध कविता दोहा छंद में आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। गोरी छोरी आ गई ले हाथों में रंग, लाल गुलाल उड़ा गई नैन पिलावे भंग रे भैया, नैन पिलावे भंग। बनठन नाचे कामिनी भीगा सारा अंग, सप्तरंगी फुहार में मिले अंग से रंग रे भैया, मिले अंग से रंग। रंग प्रेम का घोलिए बैर फूकिए फाग, हलवा पूरी से भला रूखा सूखा साग रे भैया, रूखा सूखा साग। बहुत खूब। मैल हृदय का धोलिए मले प्रेम के रंग, जाति धर्म सब छोड़ के खेले मिल के संग रे भैया, खेले मिल के संग।
होली पर ही मैं आपको मनहरण घनाक्षरी में अपनी रचना सुना रही हूँ। फागुन का मास आया बसंती बहार लाया, फागुन का मास आया बसंती बहार लाया, रंगों के त्योहार झूम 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 डोलिए, लाल पीले रंग खिले दिल संग दिल मिले, लाल पीले रंग खिले दिल संग दिल मिले, विषय विकार मिटे प्रेम रंग घोलिए, किसी का न दम घुटे रल मिल हंसी छूटे, किसी का न दम घुटे रल मिल हंसी छूटे, हरे पीले रंग मिले मीठा मीठा बोलिए, प्रेम पिचकारी छूटे बुराई की फाग फूके, प्रेम पिचकारी छूटे बुराई की फाग फूके, बैर भाव मिटा कर प्रेम पाट खोलिए, प्रेम भाव मिटा कर प्रेम पाट खोलिए। अब मैं आपको अपनी भारतीय नारी जिन्होंने अपनी कर्म भूमि आकाश को छुआ है, सम्माननीय है, पूजनीय है, भारतीय नारी पर मैं अपनी रचना सुनाऊंगी, आप स्वतः ही समझ जाओगे। नारी अब अबला नहीं, नारी अब प्रबला है, हर क्षेत्र में कार्य करने को नीर नहीं अब ज्वाला है, नारी भगवती चंडी ज्वाला, नारी सीता अनुसुईया है, नारी गंगा जमुना सरस्वती, नारी वसुंधरा गौ माता है, नारी मीरा द्रौपदी मंदोदरी, नारी अहिल्या उर्मिला सावित्री है, नारी कनगी सुलोचना पद्मा, नारी वृंदा तुलसी है, नारी लक्ष्मीबाई रजिया, नारी बीवी चांद है, नारी भीकाजी कामा, नारी मदर टेरेसा है, नारी सरोजनी सुभद्रा कुमारी, नारी ही कस्तूरबा है, नारी इंदिरा लता मंगेशकर, नारी प्रतिभा देवी सिंह है, नारी बछेंद्री छेरिंग डोलमा, नारी बछेंद्री छेरिंग डोलमा, नारी पीटी उषा है, नारी किरण बेदी प्रेम माथुर, नारी कल्पना सुनीता है, नारी सुष्मिता रीता ऐश्वर्या, नारी सुबु लक्ष्मी आशा है, नारी मदर इंडिया नरगिस, नारी मीना मधुबाला है, नारी मदर इंडिया नरगिस, नारी मीना मधुबाला है। अभी मैं आपको अपनी एक और रचना होली गीत पर सुनाऊंगी। आओ मिल के खेले होली, आओ मिल के खेले, आओ मिल के खेले होली, होली आयो रे हो, होली आयो रे, धिन नकी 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 धी धिन तिनक धिन धी धिन तिनक धिन धी धिन तिनक धिन ता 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 ता, हाय चहूँ और मच रहा शोर, कोई पिचकारी मारे कोई ले गुलाल, कोई छुप जाए आँख चुराए, कोई दे के जाए गाली कोई रंगे गाल, करे कोई जोरा जोरी, करे कोई जोरा जोरी, होली आयो रे हो, होली आयो रे, देखो कैसा ढंग उड़ रहा रंग, देखो कैसा ढंग उड़ रहा रंग, चुनरिया पे रंग डारे छोरे ले आनंद, करके ये शोर बने चित्त चोर, तन मन भिगो कर बने नंद किशोर, भरी पिचकारी मारे, भरी पिचकारी मारे, होली आयो रे हो, होली आयो रे, आओ मिल के खेले होली, आओ मिल के खेले होली, होली आयो रे हो, होली आयो रे, धिन तिनक धिन धी धिन तिनक धिन धी धिन तिनक धिन धी धिन तिनक धिन ता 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 ता। बहुत बढ़िया, बहुत अब मैं आपको अपनी कविता तांटक छंद में सुनाऊंगी। 16-14 मात्रा पर यति है और अंत में ट्रिपल गुरु 3 गुरु हैं। मैं भारत की कर्मठ नारी, सबको मुझे बताना है, डरती नहीं किसी बाधा से, सबको मुझे डराना है, मैं भारत की कर्मठ नारी, सबको मुझे बताना है। खेतों में हल जोते मैंने, आसमान को छू आई,
पर्वत पर्वत जो है मैंने क्षितिज पार में कर आई, चांद पिया से बातें करना सबको ये सिखलाया है, कोई अबला नार नहीं मैं करके सिद्ध दिखलाया है। ज्ञान ध्यान की बातें करना, ज्ञान ध्यान की बातें करना, माया मद से दूर हुई, सेना की पोशाकें धर के शस्त्रों से भरपूर हुई, खेल जगत में नाम कमा के सबको ये बतलाया है, कोई अबला नार नहीं मैं करके सिद्ध दिखलाया है। घर का चूल्हा चौका देखा, घर का चूल्हा चौका देखा, कमाई खेती बाड़ियाँ, बच्चों की किलकारी देखी, निभाई जिम्मेदारियाँ, नार धर्म का पालन करके सबको ये बतलाया है, कोई अबला नार नहीं मैं करके सिद्ध दिखलाया है, कोई अबला नार नहीं मैं करके सिद्ध दिखलाया है। धन्यवाद। आशा करती हूँ आपको मेरी रचनाएं पसंद आई होगी। एक बार पुनः सभी को होली की और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की पुनः हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद। कि तोड़कर कोई मानक नहीं आए हैं, अपने हिस्से कथानक नहीं आए हैं। और फरमाइएगा, तोड़कर कोई मानक नहीं आए हैं, अपने हिस्से कथानक नहीं आए हैं, आप ही ने मुसलसल पुकारा हमें, हम यहाँ तक अचानक नहीं आए हैं। बहुत खूब रचनाएं आपके लिए और सभी गणमान्य कवियों के लिए ये चंद अल्फाज पेश किए और बहुत सुंदर छंदोबद्ध और रचनाएं आपने पेश की। बहुत साधुवाद आपको। धन्यवाद जी। मैं अगले कवि को आमंत्रित कर रही हूँ। उन्हीं की लिखी पंक्तियों से आपको रूबरू करा रही हूँ। आदरणीय जगदीश बाली जी लिखते हैं, कवि हूँ मैं कवि और कवि मरता नहीं कभी, कवि हूँ मैं कवि, कवि मरता नहीं कभी, लफ्ज़ मेरे ज़िंदा रहेंगे, लफ्ज़ों में ज़िंदा रहूँगा मैं। आप जगदीश बाली जी उत्कृष्ट लेखन के साथ बेहतरीन वक्ता मंच संचालन जो आपकी विशेष खूबी है। इसके अलावा साहित्यिक क्षेत्र में आपका दखल, कहानी, कविता, समकालीन लेख जैसी विविध विधाओं में आप साहित्य रचना कर रहे हैं और 2 पुस्तकें द स्पार्क विदिन यू और दूसरी चल चलाचल प्रेरणात्मक पुस्तकें आपकी प्रकाशित हो चुकी हैं। हमारा सौभाग्य है आज के इस कार्यक्रम में आप बतौर गणमान्य कवि मौजूद हैं। आप आएँ, अपनी रचनाओं से हम सभी को रूबरू कराएं, सराबोर कराएं। बहुत स्वागत। शुक्रिया। आप सभी श्रोताओं का और दर्शकों का होली के अवसर पर आपको शुभकामनाएं। और संयोगवश महिला दिवस भी है और महिलाएं जो दुनिया की आधी दुनिया है, उनको ख़ास तौर से महिला दिवस की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। तो मैं होली से आरंभ कर रहा हूँ। होली की तरंग में, दिल है उमंग में, रंग बिरंगे पैरहन में, लो निकल पड़ी है टोलियाँ। होली की तरंग में, दिल है उमंग में, रंग बिरंगी पैरहन में, लो निकल पड़ी है टोलियाँ, भर के रंगों की झोलियाँ, लाल हरे और नीले पीले, कहीं पर सूखे कहीं पर गीले, हो रहे सब रंग रंगीले, कर रहे एक दूसरे से ठिठोली, बुरा ना मानो, होली है भाई होली। फूट रहे कह कहे, उड़ रहा हर तरफ गुलाल, फूट रहे कह कहे, उड़ रहा हर तरफ गुलाल, रंगों से रंग रहे सबके गाल, बज रही ढोल की, खनक रहे मंजीरे, आई रे होली आई रे। धूम मची है बस्ती में, झूम रहे सब मस्ती में, कहीं रंग बरसे भीगे चुदर वाली रंग बरसे, कहीं आओ हम जोली खेले मिलकर होली, सब हैं अपने अपने रंग में, रंगे हैं सब होली के रंग में, कोई हो काला या गोरा, बच्चा हो या बूढ़ा, छोरी हो या छोरा, हर एक है अपने रंग में, रंग से जब रंग मिलते हैं, फूल से सब तब खिलते हैं, संतरी हो या केसरिया, बदलता नहीं रंग होली का, जैसे वक्त आने पर आदमी बदलता है अपना रंग। है होली भी दंग,
है होली भी दंग, देख आदमी का ऐसा रंग, होली में मिलते हैं कई रंग, सब में घुला है प्रेम रंग, यही है खासियत होली के रंग की। होली का रंग नहीं पूछता धर्म, नहीं पूछता ये जात, तो आओ बन जाए हम जोली, मिलकर खेले हम होली, छाए तन पर प्रेम रंग, मन पर प्रेम रंग, आओ खेले होली संग संग। तो होली के बाद अब आपको मैं महिलाओं पर जो मैंने कविता लिखी है उससे आपको रूबरू करूँगा। पुरुष प्रबल समाज में औरत अबला से हो सकती है सबला। पुरुष प्रबल समाज में औरत अबला से हो सकेगी सबला, मगर तभी यदि हर माँ अपने बेटे से कह सकेगी, मगर तभी यदि हर माँ अपने बेटे से कह सकेगी तो पुरुष नहीं इंसान बनेगा। तेरा मकान को जब वो घर बनाएगी, तेरे मकान को जब वो घर बनाएगी, तब उसका तू संबल बनेगा। केवल पति नहीं, तू उसकी सर्दियों की धूप बनेगा, गर्मियों की छाँव बनेगा। बाधा नहीं, तो उसका हम सफ़र बनेगा। केवल पत्नी नहीं, तो उसमें देखेगा किसी की बेटी, बहन और माँ। दामन फैलाकर जब हर औरत ईश के दर पर करेगी ये दुआ, बेटा नहीं भगवान, करेगी दुआ, बेटा नहीं भगवान, मुझे देना तुम एक इंसान, तब यकीनन औरत पा सकेगी बराबर का स्थान। बहुत एक फरमाइशी कविता सर, मैं शब्द होना चाहती हूँ, आपने लिखी है, ज़रूर हमें और हमारे दर्शकों को सुनाएं जी। आपकी फरमाइश है, इसके लिए शुक्रिया। और ये जब कविता लिखी गई थी इसको काफ़ी लोगों ने पसंद किया जी, बहुत खूब कविता है। तो ज़रूर मैं यहाँ से इस कविता को उच्चारित करता हूँ। कविता का शीर्षक है मैं शब्द हो गया हूँ। तनमन मेरा शब्द, कनकन मेरा शब्द, तनमन मेरा शब्द, कनकन मेरा शब्द, अंग अंग मेरा शब्द मुझ में खो गए हैं, मैं शब्दों में खो गया हूँ, मैं शब्द हो गया हूँ। मैं नहीं तो मेरे शब्द नहीं, शब्द नहीं तो मैं नहीं, मैं नहीं तो मेरे शब्द नहीं, शब्द नहीं तो मैं नहीं, शब्द मेरा पर्याय, मैं शब्दों का भी प्राय हो गया हूँ। मैं शब्द हो गया हूँ। मेरे ख्वाबों में शब्द, मेरे ख्यालों में शब्द, मेरे अंदर पलते हैं शब्द, मैं शब्दों में पलता हूँ। शब्द मुझ में सफ़र करते हैं, मैं शब्दों में सफ़र करता हूँ। मैं शब्दों का हम सफ़र हो गया हूँ। शब्दों को पीता हूँ, शब्दों को जीता हूँ, विचित्र सा हो गया हूँ, मैं शब्द चित्र सा हो गया हूँ। मेरा प्यार शब्द, मेरा यार शब्द, मेरी जान शब्द, मेरी पहचान शब्द, मेरी आन शब्द, मेरी शान शब्द, मेरा अभिमान शब्द, मेरा जहान शब्द, मेरी बंदगी शब्द, मेरी जिंदगी शब्द, मेरा गीत शब्द, मेरा संगीत शब्द, मेरी प्रीत शब्द, मेरे मीत शब्द। मैं शब्दों का प्रीत हो गया हूँ। मैं शब्द हो गया हूँ। मेरा साज शब्द, मेरी आवाज़ शब्द, मैं शब्द साज हो गया हूँ। एक सिलसिला सा हो गया हूँ, शब्दों का काफिला हो गया हूँ। मैं कवि हो गया हूँ। मैं शब्दों का रवि हो गया हूँ, तिलिस्म हो गया हूँ, शब्दों की किस्म हो गया हूँ। मैं शब्दों का जिस्म हो गया हूँ। मैं शब्दों में आबाद हो गया हूँ, शब्दों में नाबाद हो गया हूँ। मैं शब्द हो गया हूँ। मैं शब्द हो गया हूँ। शुक्रिया, धन्यवाद। बहुत ये कार्यक्रम इस त्योहार को तो सारगर्भित कर रही हैं। संदर्भ इस त्यौहार से संदर्भित और महिला दिवस के उपलक्ष्य पर तो कविताएं आ ही रही है, लेकिन कवि की कलम किस तरह से शब्द हो गई है, शब्द हो गई। बहुत सुंदर रचनाएं आपने सुनाई, बहुत खूब, बहुत आभार। और कहूँगे चंद अल्फाज अपने सभी गणमान्य कवियों के लिए कि हालात के कदमों पे कलंदर नहीं गिरता, टूटे भी ये तारा तो ज़मीं पर नहीं गिरता। गौर फरमाइएगा कि हालात के कदमों पे कलंदर नहीं गिरता, टूटे भी ये तारा तो ज़मीं पर नहीं गिरता। गिरता है समंदर में दरिया बड़े शौक़ से, लेकिन कोई समंदर कभी दरिया में नहीं गिरता। बहुत आभार। इन पंक्तियों के साथ ही मैं अपने अगले गणमान्य कवि को आमंत्रित
कावित्री को आमंत्रित करना चाहूँगी, जो कि है पुलिस विभाग में कार्यरत और कविताओं का विषय भी कुछ इसी तरह का रहता है। देशभक्ति और सामाजिक मुद्दों से परिपूर्ण कविताएं आप लिखती हैं। गायन शैली में भी आप रचनाएं करती है। गीत और कविताएं दोनों ही आपकी लेखनी में रहते। इसके अलावा कहानी, आलेख, इस तरह की रचनाएं भी आप कर रही हैं और आप ही के पंक्तियों के माध्यम से आपको आमंत्रित करती हूँ इस मंच पर। आप लिखती हैं कि माँ कहती चांद बाबा घर का सूरज मुझे बताते थे, स्वर्णिम यश मेरा भी फैले, कहानियाँ वीरों की सुनाते थे। माँ कहती चांद बाबा घर का सूरज मुझे बताते थे, स्वर्णिम यश मेरा भी फैले, कहानियाँ वीरों की सुनाते थे। बंदूक खिलौने वाली होती थी हाथों में, के बंदूक खिलौने वाली होती थी हाथों में, मगर भाव मेरे सिपाही वाले बन जाते थे। इन पंक्तियों के साथ आपको सादर आमंत्रित करती हूँ, आप आएँ और अपनी और कविताएं हमें सुनाएं इस विशेष उपलक्ष्य काव्यांजलि पर। बहुत बहुत स्वागत। सभी दर्शकों, श्रोताओं का बहुत बहुत आभार। आप सभी को होली और महिला दिवस के उपलक्ष्य पे ढेर सारी शुभकामनाएं। तो मैं आरंभ करती हूँ होली पर्व के साथ कि होली पर्व है राधा कृष्ण के प्यार का, शिव के हाथों कामदेव के संहार का, राजा रघु द्वारा नन्हे बच्चों के उद्धार का, होलिका से प्रहलाद की भक्ति में पुकार का। होली पर्व है राधा कृष्ण के प्यार का। रंगों की ठंडी ठंडी सी एक बौछार का, पावन सौंधी सौंधी सी बसंती वयार का, खट्टी मीठी सी उलझन और टकरार का, बागों में कोयल भंवरों के गुलजार का, शुग्मो मंजूल कली बसंत उत्सव नाम है इस त्योहार का। होली पर्व है राधा कृष्ण के प्यार का। वो भी वक्त था जब फूल पत्तों के रंग संग समा बंधता था इंतजार का, हलवा पूरी भेजते थे बेटियों को, हिस्सा उनके स्नेह प्यार का। जाति संप्रदाय का भाव छोड़ यह मिसाल बना सहृदयता के व्यवहार का। भारत संग धीरे धीरे यह पर्व बन गया संसार का, क्योंकि होली पर्व है राधा कृष्ण के प्यार का। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। होली में एक रंग केसरिया चोली का, होली में एक रंग केसरिया चोली का, तन को लाल लहू से रंगती हुई उस गोली का, हर श्वास में वंदे मातरम की बोली का, मातृभूमि के प्रेम में मगन उन वीरों की टोली का। देश ऋणी है उन देश प्रेमियों के उपकार का। होली पर्व है राधा कृष्ण के प्यार का। और भी पावन हो जाए होली, और भी पावन हो जाए होली, गर रासायनिक रंग ना हो बाजार का। सभी मिलकर विरोध करें नशेड़ी मंचलों के व्यवहार का। बहुत सुंदर। ताकि बच्चे बूढ़े बाल बालाएं सब आनंद ले त्योहार का, क्योंकि होली पर्व है राधा कृष्ण के प्यार का। होली पर्व है राधा कृष्ण के प्यार का। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। अगली कविता में महिला दिवस पर अपनी माँ को डेडिकेट करती हूँ। ये माँ के लिए, कविता का शीर्षक है माँ एक खत माँ के लिए। समझती थी तू हर बात कैसे, जब बोलना मुझे आता नहीं था। माँ समझती थी तू हर बात कैसे, जब बोलना मुझे आता नहीं था। माँ कैसे रह लेती थी भूखी तू जब खाना में खाता नहीं था। भागता था चिड़िया के पीछे, कितना मुझको तू डांटती थी। एक बात पूछूं माँ, 4 बच्चों में एक रोटी तू कैसे बांटती थी। अब छोड़ दिया डांटना, अब छोड़ दिया डांटना, लगा तुझे मैं बड़ा हुआ। सोया नहीं तेरी गोद में जब से अपने पैरों पे खड़ा हुआ। वाह।
खुश थी मेरी कामयाबी से बहुत, मगर दूरी के गम से छुपकर तू रोई थी। देखकर अनदेखी की मैंने तेरी लाल आंखें, देखकर अनदेखी की मैंने तेरी लाल आंखें, जानता हूँ पल भर भी उस रात तू ना सोई थी। तेरी कुर्ती का किनारा पकड़ के, तेरी कुर्ती का किनारा पकड़ के तेरे पीछे पीछे भागना याद है माँ, मेरी जरा सी दर्द पर तेरा रात भर जागना याद है माँ। बहुत खूब, बहुत सुंदर। ठंड है कोट पहन कर जाना, ठंड है कोट पहन कर जाना, ख्याल रखना टाइम पे खाना खाना, ऐसा किसी को मेरा ख्याल नहीं होता। घर कब बना रहे हो, गाड़ी कौन सी लोगे, सबका यही सवाल होता है। थक गया हूँ अब चलते चलते जिंदगी की कांटों भरी इन राह में, पड़ता नहीं कोई मायूस चेहरा मेरा, न तुझसा प्यार किसी निगाह में। छोड़कर शहद की रंगीनियाँ आना चाहता हूँ गाँव में, जिंदगी की तेज धूप में झुलस रहा हूँ, छुपा ले माँ अपनी आंचल की छाँव में। बहुत सुंदर। तू कहेगी माँ, तू कहेगी तो फसल काटने भी मैं जाऊंगा, ना होगी मशीन खल में पशुओं को घुमाऊंगा, ना करूंगा कोई बहाना गाय भी मैं चराऊंगा, मांगूंगा ना शाही खाना तेरे हाथों से मक्की की रोटी खाऊंगा। वादा है माँ मिट्टी से सोना उगाऊंगा, रंगों की पिचकारियों फूलों की क्यारियों से गांव को महकाऊंगा। एक बार घर बुला ले माँ, फिर कभी ना तुझको छोड़ के जाऊंगा, तेरी ममता की छाव में जिंदगी बिताऊंगा माँ, फिर कभी ना तुझको छोड़ के जाऊंगा। बहुत बहुत सुंदर। मैंने अपने बचपन के जिस तरह से मैंने बचपन में होली बिताई है उसके कुछ वाक्यांश आपको बताती हूँ कि हमारा हिमाचल है देवभूमि, कहते हैं दुनिया में सारे, बर्फीली चोटियों में बसे शिव धन्य भाग हमारे। होला मोहल्ला मंडियाली होली, होली विश्व प्रसिद्ध सुजानपुर की, कुल्लू दशहरा चंबा मिंजर मंडी शिवरात्रि, प्रमाण कण कण में ईश्वर के नूर की। वह बचपन की होली तूफानी बच्चों की टोली, वह बचपन की होली तूफानी बच्चों की टोली, तवे की कालिक पीस कर बनी घास की रंगोली, रबड़ की पाइप लकड़ी की पिचकारी। कई दिनों तक अथक करते थे होली की तैयारी, कई दिनों तक अथक करते थे यूँ हम होली की तैयारी। बिल्कुल गायन सही, शैली की रचना बिल्कुल बहुत सही। जी जरूर, जी जरूर। स्वागत बहुत। और शायद मैं पहाड़ी में सुनाती हूँ गायन शैली। मैंने पर्यावरण पे कुछ लिखा है। बहुत सारा। मेरी बोली रहेगी सुकेती, क्योंकि मैं सुकेत से संबंध रखती हूँ। जय पेड़ कटे जड़ मूल, बने रहे धूल, पंछी घर किथे बनाउणे, ना मिलने ठंडे ठंडे हवा, ना जड़ी बूटी ना दवा, तुम्हारा रोग केड़े केरे मुकाउणे। जय पेड़ कटे जड़ मूल, बने रहे धूल, पंछी घर किथे बनाउणे, बहुत सुंदर। ना छुड़ने मोर पीहुए मिठड़े बाणी, ना पीने ले ठंडा मीठा पानी, तुम्हा प्राण केड़े केरे बचाउणे। जय पेड़ कटे जड़ मूल, बने रहे धूल, तुम्हा पंछी घर किधे बनाउणे, ना हुणा गाय बकरी ले घाहा, ना छिड़ी ले बान बरहा, तुम्हा
भोज केढ़ केरे बनाउणे, जय पेड़ कटे जड़ मूल, बने रहे धूल, पंछी घर केढ़ केरे बनाउणे, जय पेड़ कटे जड़ मूल। बहुत सुंदर, हृदयस्पर्शी। देशभक्ति की एक कविता मैंने लिखी है। जैसे मेरा परिचय है सिपाही, तो सिपाही पे कुछ लिखा है कि सेवक भारत माता का मैं वीरता के पथ का राही हूँ, तिरंगे से मोहब्बत करने वाला मैं देश का सिपाही हूँ। बहुत सुंदर। कभी गाली, कभी पत्थर, कभी गोली खाता हूँ, अस्मत पर भारत माता की हंसकर जान लुटाता हूँ। देशवासी मेरे सोए चैन से, मैं रातों में गश्त लगाता हूँ, छोड़ जाति संप्रदाय इंसानियत का फर्ज निभाता हूँ। जीवन के हर पन्ने पर जय हिंद लिखे जो मैं वो पावन स्याही हूँ, तिरंगे से मोहब्बत करने वाला मैं देश का सिपाही हूँ। देशद्रोहियों का सर्वनाश करे जो मैं वो अंगारा हूँ, रक्षक हूँ असहायों का, मैं दीन दुखियों का सहारा हूँ। अतिथि सा जाता हूँ घर, मैं देश परदेश का बंजारा हूँ। है सच मैं लाडला माँ का, है सच मैं लाडला माँ का, मैं प्यारी बहन का भाई हूँ, तिरंगे से मोहब्बत करने वाला मैं देश का सिपाही हूँ। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। गाथाएं वीर बलिदानियों की बचपन से सुनता आया हूँ, खेलूं अंगारों से, लू लोहा दुश्मन गद्दारों से, सपना ये बुनता आया हूँ। छोड़ ममता मई दिवाले को, प्रियतमा के प्रेम प्याले को, मोहब्बत महबूब वतन की चुनता आया हूँ। शत्रु जिससे थर-थर कांपे, शत्रु जिससे थर-थर कांपे, मैं वो जलजला वो तबाही हूँ, तिरंगे से मोहब्बत करने वाला मैं देश का सिपाही हूँ। बहुत सुंदर, बहुत सेवक भारत माता का वीरता के पथ का राही हूँ, तिरंगे से मोहब्बत करने वाला मैं देश का सिपाही हूँ, मैं देश का सिपाही हूँ। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। कहीं माँ के दुलार को याद करती और कहीं पर्यावरण के प्रति सचेत होती, कहीं देशभक्ति से परिपूर्ण कविताएं, तो कहीं बचपन की याद दिलाती आपकी कविताएं। बहुत खूब, बहुत सुंदर रचनाएं आपने हमारे समक्ष पेश की, आपका बहुत बहुत आभार। और इस मंच पर विराजमान 3 गणमान्य कवियों की कविताओं से हम रूबरू हो चुके हैं विभिन्न विषयों, लेकिन आज के इस खास उपलक्ष्य पर होली और महिला दिवस पर विशेष रूप से हम कविताएं सुन रहे हैं। चलिए चलते हैं हमारे इस कार्यक्रम के आखिरी कवि की ओर, सुनते हैं उनकी कविताएं। और आपको बता दूं, इस कार्यक्रम के अंतिम कड़ी में हम सुन रहे हैं श्री अनंत आलोक जी। साहित्य के क्षेत्र में आपका दखल सर, कविता, गज़ल, कहानी, उपन्यास, लेखालेख, लगभग साहित्य की सभी विधाओं में आप दखल रखते हैं। छंदोबद्ध और छंद मुक्त दोनों तरह की कविताएं आप करते हैं। तलाश काव्य संग्रह, यादों रे दीवे, सिरमौरी बोली में या भाषा में हाइकू अनुवाद है आपका। मिस 420 एक ऑडियो बुक आपकी रिलीज़ हुई है जो बहुत चर्चित रही पाठकों में, श्रोताओं में। इसके अलावा हाल ही में आपका कहानी संग्रह स्कैंडल पॉइंट प्रकाशित हुआ है, आपको साधुवाद। और आपकी कविताओं के विषय की यदि हम बात करें तो सामाजिक विद्रूपताओं से संबंधित आपकी कविताएं मुख्य रूप से रहती हैं। आपकी कविताओं की पंक्तियों से आपको दर्शकों के समक्ष लाना चाहूँगी। आप लिखते हैं कि यहाँ हर बात के मतलब कई है, चलो अपना कोई मतलब निकालें। गौर फरमाइएगा क्या लिखते हैं अनंत जी के, यहाँ हर बात के मतलब कई है, चलो अपना कोई मतलब निकालें। सभी ने अपनी एक दुनिया बना ली,
तो हम अपनी ही एक दुनिया बना लें। इन पंक्तियों के साथ आपका स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। आप आएँ, हमारे दर्शकों को हमें अपनी कविताओं से रूबरू कराएं। बहुत स्वागत। बहुत बहुत शुक्रिया संगीता जी। सभी दर्शकों को और यहाँ विद्यमान कवियों को मेरी ओर से होली की और महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं अपनी बात एक दोहे से शुरू कर रहा हूँ। आपको दोहे के माध्यम से होली की शुभकामनाएं सबसे पहले देता हूँ कि आशिक लोगों ने बिछा दिया बहाना जाल, होली होली बोल कर छेड़ें गोरे गाल, होली होली बोल कर छेड़ें गोरे गाल। और गोरी तेरे शर्म से गाल हो गए लाल, या होली का रंग है या यौवन की चाल, या होली का रंग है या यौवन की चाल। और रुतबा रह इस देश की 13वीं रुत फाग, कहीं लगाती गुदगुदी कहीं लगाती आग, कहीं लगाती गुदगुदी कहीं लगाती आग। और आती है एक साल में मस्त मलंग बहार, गले लगाने आ गया होली का त्योहार, गले लगाने आ गया होली का त्योहार। और ज्यों-ज्यों आता जा रहा होली का त्योहार, मन ही मन में हो रही रंगों की बौछार, मन ही मन में हो रही रंगों की बौछार। और होली के रंग से इतर थोड़ा सा आपको दूसरे रंग में ले जाता हूँ। और एक जो विद्रूपताएं समाज में मैं देखता हूँ उनके ऊपर मेरा कटाक्ष ज़्यादा रहता है। देखिए एक दोहा देखें कि बिल्ली रास्ता काटती होती है बदनाम, मुझको अपना काम है उसको अपना काम, मुझको अपना काम है उसको अपना काम। और सच्चाई कड़वी लगे कहता ये नाचीज, सच्चाई कड़वी लगे कहता ये नाचीज। बच्चों को चुभने लगे रिश्तों के ताबीज, बच्चों को चुभने लगे रिश्तों के ताबीज। और इसके साथ ही एक आजकल जो हमारा फैशन है उसके ऊपर एक दोहा देखें कि कटे फटे कपड़े बने खानदान पहचान, आगे पीछे जीन्स में कितने रोशनदान, आगे पीछे जीन्स में कितने रोशनदान। बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही मैं आपको कुछ
शेर सुना देता हूँ। गजल से कुछ शेर देखें कि बहुत दिन हो गए हम तुम कहीं भी मिल नहीं पाए, बहुत दिन हो गए हम तुम कहीं भी मिल नहीं पाए, तो आओ बैठ कर एक दिन कहीं पर चाय पीते हैं, तो आओ बैठ कर कहीं एक दिन कहीं पर चाय पीते हैं। और किसी ने क्या कहा वो हाँ, बड़ी लंबी उम्र है यार, किसी ने क्या कहा वो हाँ, बड़ी लंबी उम्र है यार, इधर मैं याद करता हूँ उधर तशरीफ लाते हो, इधर मैं याद करता हूँ उधर तशरीफ लाते हो। और अंत में गज़ल के कुछ शेर आपके सामने पेश कर रहा हूँ। हास्य रंग है, होली में मस्ती का रंग है और हास्य रंग है। देखें, मेरे पहलू में आकर बैठ जाओ, मेरे पहलू में आकर बैठ जाओ, चलो अब दुम दबा कर बैठ जाओ, चलो अब दुम दबा कर बैठ जाओ। शुक्रिया। और गिला शिकवा भी कोई है अगर तो, गिला शिकवा भी कोई है अगर तो आओ मुंह फुला कर बैठ जाओ, तो आओ मुंह फुला कर बैठ जाओ। और अंतिम शेर देखें कि गुलों की तो हमेशा मौज मौजें, गुलों की तो हमेशा मौज मौजें, कभी भी गुल खिला कर बैठ जाओ, कभी भी गुल खिला कर बैठ जाओ। तो गुस्सा नाक पर रखा हुआ है, तो गुस्सा नाक पर रखा हुआ है, तो गुस्सा नाक पर रखा हुआ है, तो आओ तिल मिलाकर बैठ जाओ। और आखिर शेर सुने, बहुत खूब, बहुत सुनो खूब। आलोक अब आओ कि तुम भी, सुनो आलोक अब आओ कि तुम भी, यही के कुल मिलाकर बैठ जाओ, यही के कुल मिलाकर बैठ जाओ। बहुत शुक्रिया। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। बहुत खूब ये रचनाएं आपने पेश की और गायन शैली में आप सभी आदरणीय ललिता कश्यप जी, जगदीश बाली जी मेरे दाएं ओर बैठे हैं और रिसोर श्री अनंत आलोक जी जिन्हें हम अभी सुनकर आ रहे हैं और बहुत आनंद हम उठा रहे हैं। आदरणीय सुनीता ठाकुर जी, चारों ही कवियों की रचनाएं अद्भुत थी और इस तरह से डीडी हिमाचल ने पेश किया ये कार्यक्रम, इस तरह से होली का त्यौहार मनाया और महिला दिवस के उपलक्ष्य पर यह कवि सम्मेलन होली अभिनंदन नारी वंदन ये कार्यक्रम विशेष काव्यांजलि कविताओं को लेकर रहा और उम्मीद करते हैं कि आप सभी दर्शकों ने इस कार्यक्रम का खूब लुत्फ़ उठाया होगा। मैं मंच की ओर से, डीडी हिमाचल की ओर से, स्वयं अपनी ओर से अपने सभी गणमान्य अतिथियों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ, धन्यवाद करती हूँ और सभी दर्शकों का आभार व्यक्त करते हुए चंद अल्फाजों के साथ अलविदा लेती हूँ इस मंच से। आप सभी होली मनाइए अपने दोस्तों के साथ और इसी से जुड़ी ये पंक्तियाँ सुनिए कि होठों पे उल्फत के फसाने आते नहीं, जो बीत जाए वो ज़माने आते नहीं, कि होठों पे उल्फत के फसाने आते नहीं, जो बीत जाए वो ज़माने आते नहीं, दोस्त ही होते हैं दोस्त के हम सफ़र, वरना कोई फरिश्ते साथ निभाने आते नहीं। डीडी हिमाचल के इस खास पेशकश में आज के लिए बस इतना ही। आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, महिलाओं को महिला दिवस की बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद, नमस्कार।